हेलो फ्रेंड्स, ज्योल सिविल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो में आप देख सकते हैं वाटर बॉडी के इस टाइप का आइडिया आप भी कर सकते हैं। रूफ टॉप रेस्टोरेंट के ऊपर इस टाइप से आप ले सकते हैं। अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं रूफ टॉप रेस्टोरेंट की तो इस टाइप से आप भी बना सकते हैं। जो ये वीडियो में आपको दिखाया गया है इस टाइप का, इसमें वाटर बॉडी पूरी बनाई गई है। इसके ऊपर अभी कोबा होगा, वाटर प्रूफिंग होगी और कुछ पोर्शन इसका फैब्रिकेशन में भी है। इसमें सिटिंग एरिया बनेगा और काफ़ी बढ़िया व्यू क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर। थैंक यू।